नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस YouTube चैनल मेडिसिन्स न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस आयुर्वेदिक औषधि के बारे में, इस मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है हनीटस मधुवानी। हनीटस मधुवानी डाबर कंपनी का बहुत ही शानदार जाना माना ब्रांड है। ये बहुत ही फेमस है अपने गुणों के कारण। तो आइए दोस्तों, बात करते हैं हनीटस मधुवानी के होने वाले बेनिफिट के बारे में, फ़ायदों के बारे में। हनीटस मधुवानी एडल्ट्स और बच्चों दोनों के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला बहुत ही बेहतरीन आयुर्वेदिक औषधि है। बहुत सारे बच्चों में बदलते मौसम के समय ठंड लगना, न्यूमोनिया होना, जुकाम होना, खांसी होना, चेस्ट में इन्फेक्शन होना, चेस्ट में कंजक्शन होना, ये सारी समस्याएं रहती हैं। आप लोग बच्चों के लिए इस आयुर्वेदिक औषधि का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बच्चों की इम्यूनिटी पावर बढ़ाती है, रोग विरोधक क्षमता बढ़ाती है और साथ ही साथ बच्चों को ताकत देने का भी काम करती है। बच्चों में होने वाली खांसी और जुकाम को बहुत ही जल्दी ये रोकती है, हमेशा के लिए। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसका कोई भी नुकसान आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये बहुत ही बेहतरीन एक आयुर्वेदिक औषधि है। अब बात करेंगे एडल्ट्स के लिए, तो एडल्ट्स में भी आप लोग कफ, कोल्ड, स्नीजिंग कोल्ड, चेस्ट कंजक्शन, गले में दर्द होना, इन सारी समस्याओं में आप लोग बड़ों के लिए भी, एडल्ट्स के लिए भी इस मेडिसिन का, इस आयुर्वेदिक औषधि का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक बहुत ही बेहतरीन औषधि है जिसके इस्तेमाल से आपके शरीर को ताकत भी मिलती है और साथ ही साथ आपके शरीर में होने वाले कफ और कोल्ड को ये हमेशा के लिए ख़त्म कर देती है। अब दोस्तों, बात करेंगे इसके अंदर पड़ने वाले कंपोनेंट के बारे में, क्या क्या चीज़ें इसके अंदर डली हुई हैं उसके बारे में। तो इसमें दोस्तों सतोपलादी चूर्ण पड़ा हुआ है, पिपली पड़ी हुई है, आंवला पड़ा हुआ है, हनी डला हुआ है, शक्करकरा, तुलसी अरक और भी बहुत सारे आयुर्वेदिक कंपोनेंट को मिलाकर इसे बनाया गया है। कंपनी की बात करें तो डाबर कंपनी का ये बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। आइए दोस्तों, बात करते हैं अब इसके प्राइस के बारे में। तो 82 यानी कि 82 रुपये में आपको ये मेडिसिन 150 ग्राम का पैक कहीं से मिल जाएगा। कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। दोस्तों, बात करेंगे इसकी एक्सपायरी के बारे में, तो लगभग 2 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद ही मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। अब बात करेंगे इसके होने वाले यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो दोस्तों, एडल्ट्स के लिए आप लोग 1 टीस्पून लगभग 8 ग्राम दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। बच्चों के लिए आप लोग, अगर आपका बच्चा 5 साल से ऊपर की उम्र का है तो आधा चम्मच दिन में 2 बार उन्हें दे सकते हैं। अगर इसका इस्तेमाल गुनगुने दूध के साथ आप करते हैं तो आपको इसका बहुत ही अधिक फ़ायदा मिलेगा, बहुत ही अच्छा फ़ायदा इसका देखने को मिलेगा। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।